क्या आप ये जानते देखो हो भाई, कि ये लॉयन कैसा किंग के एनिमल है, ये जो टिमोन और मुस्ताफा पुम्बा पिक्चर जो में मूवी दिखाया में गया जिगरी था दोस्त कि दिखाए गए ये थे और वो ये एकदम रियलिटी में दोस्त भी हैं। दोस्त है। और दरअसल दिखाते हैं रियल इसकी लाइफ में रियलिटी, जब इसकी कभी सीन जंगली देखो सुअर पहले की चमड़ी कितनी पर बड़ी है। टिक्स और पैरासाइट इसकी जो चिपक जाते हैं स्पीड तो होती है ऐसे वो में सुअर बैटरी दौड़ा में दौड़ा बहुत जाता है तेज और भागता है, नेवले ये के देखो। सामने लेट जाता है, उसकी जो जिसके आगे बाद की नेवला सींग होती है सुअर पर बहुत चढ़कर खतरनाक सुअर के होती है। शरीर से हर वो एक अच्छे अच्छे टिक्स और जानवर इसे पैरासाइट करते को हैं। और ये प्रोटीन देखो, ये जो समझकर खा जाता है, जिससे मंगोरूस हैं ये जंगली सुअर को कैसे खा आराम रहे मिलता हैं। है और वह नेवले की पिक्चर तो फैमिली तब को वो खाना। गलत बनी और है, इसी से लेकिन इंस्पायर देखो होकर मूवी कैसे में टिमोन इसमें और इसमें पुम्बा कितनी को दोस्ती बेस्ट है। फ्रेंड बनाया गया, जो और हर रियल जगह में कहते देखो फिरते कैसे हैं उसको खा रहा है।